नमस्कार दोस्तों, नाम मेरा हेमा सेमवाल। मैं भावाला गजब ग्रुप से बिलोंग करती हूँ। दोस्तों, हेल्थ इंडिया वेल्थ इंडिया मिशन को प्रमोट कर रही हूँ। प्रमोट करते करते आज से 3 महीने पहले आंटी जी के पास आए थे। आंटी जी को श्वास की दिक्कत थी और आंटी जी को 100% तो नहीं लेकिन 100 में से 60% रिजल्ट आए हैं प्रोडक्ट यूज़ करने के बाद। तो आइए जानते हैं आंटी जी से। मेरा नाम सोमती है। मेरे को बहुत दिक्कत थी सांस लेने की, तो मैं ये खुराक खाने से बहुत फ़ायदा मिला मेरे को। तो आप भी ले सकते हैं ऐसी दवा। रॉक करेंगे, टॉप करेंगे। जय वैद्य।